डे 11। और आज सच सुन लो, दुनिया तुम्हें तब तक हल्के में लेती रहेगी जब तक तुम खुद को गंभीरता से नहीं लोगे। लोग बातें बहुत करेंगे, कभी हंसेंगे, कभी रोकेंगे, कभी डराएंगे, लेकिन याद रखना, तुम्हारी जिंदगी का रिजल्ट उनकी राय से नहीं, तुम्हारी मेहनत से तय होता है। सेलिब्रिटीज को तो हर कोई लाइक और सब्सक्राइब कर देता है, पर आज असली परीक्षा है, माँ बाप के लिए कौन लाइक और सब्सक्राइब करता है। आज चुपचाप काम करने का दिन है, आज साबित करने का नहीं, तैयारी करने का दिन है। जो हार मान लेते हैं वही शोर मचाते हैं, और जो जीतने वाले होते हैं वो बस रोज एक कदम आगे बढ़ते हैं। डे 11 है खुद से किया वादा निभाने का दिन।